दोस्तों, आज हम बात करते हैं वस्कापेटी सिरप के बारे में। इसमें मुख्यतः 4 साल्ट होते हैं। एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड कफ को पतला करता है। गुआफेंसिन कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। टर्बुटालाइन सल्फेट सांस की नलियों को खोलता है। मेंथोल गले को आराम देता है। यह है बलगम वाली खांसी, छाती में जकड़न, ब्रोंकोटाइटिस, सर्दी जुकाम के साथ खांसी, सांस लेने में तकलीफ आदि में काम आता है। यह किसी भी नज़दीकी स्टोर से प्राप्त किया जा सकता है।